आज फिर वो सुबह याद आई जब नींद आंखों में बसी होती थी। बस अपने स्कूल तक जाते थे। वो अम्मी का कस के दो चोटी बांधना, वो आधे घंटे तक जूते पॉलिश करना ओनली टू गेट देम डर्टी ऑन द फर्स्ट puddle ऑफ द डे। वो असेंबली लाइन में रिबन तक का कलर चेक होना, कभी वेडनेसडे को व्हाइट की जगह ग्रे यूनिफॉर्म पहन लेना और डिफॉल्टर्स लिस्ट में नाम आ जाना। वो असेंबली लाइन के chaos, वो ड्रम रोल्स और सबका यूनिसन में नेशनल एंथम गाना बहुत याद आता है। गेम्स पीरियड में तो जैसे भूल जाया करते थे दुनिया का वजूद। खैर, था भी क्या उस वक्त मेरी छोटी सी दुनिया में। एक ड्राइंग कॉपी जिस पे दुनिया खुद सजाया लेती थी। अ फ्यू स्टोरीज जो स्कूल बेंचेस पर लिखकर मिटानी पड़ती थी। कुछ अधूरी तस्वीरें जो लास्ट पेज पर टीचर से छुप कर बना लेती थी। और कुछ सपने जो असेंबली लाइन में पूरे कर लिया करती थी। बेल बजते ही क्लास गेट पर टूट पड़ते, जैसे रोटी पर टूटन कबूतर। लगता था जैसे बस में विंडो सीट मिल जाना ही जिंदगी का मकसद हो जैसे। कभी लौटते वक्त बारिश हो जाया करती थी, तो कभी बस गरज कर चिढ़ाया करती थी। कभी ठंडी हवाएं चले, कभी हल्की धूप खिले, तो कभी धूप के साथ बारिश आ पड़े। जिंदगी बॉब रॉस की पेंटिंग्स का एक एपिसोड मैशअप लगती थी। कहीं ब्राइट कलर्स में छुपी एक बेचैनी, कहीं टूटे हुए ब्रश स्ट्रोक्स में एक अजीब सी खुशी। हर दिन एक नया कैनवस हो जैसे। छोटी छोटी चीजें जादू सी लगती थी। आज फिर वो दोपहर याद आई। वो अम्मी का बस्तक लेने आना, वो मेरा उनको पूरे दिन की बातें बताना। कभी हिंदी एग्जाम डिस्कस करते वक्त जो मूर्ख का विपरीत बुद्धू लिख दूं, तो अम्मी का सर पर थपली मार के पंडित बताना। स्कूल से वापस घर आकर गरम गरम दाल चावल बेस्ट ऑफ लक के देखते देखते खाना, तो कभी शिनचैन के पुराने एपिसोड से काम चलाना। फिर ऐसी नींद सोना जैसे एक मासूम मजदूर हो बेचारा बच्चा। एक दिन जो सोई उठकर घड़ी का काटा 6 पर देखा तो खूब रोई। लगा स्कूल के लिए लेट हो गई। अम्मी ने गले से लगाकर होश पिलाया, तो पता चला शाम के 6 बज रहे थे। इतनी छोटी लगती हैं वो प्रॉब्लम्स जो अब पलट कर देखती हूँ, कि शायद छोटी होती तो रो देती, मगर अब बड़ी हो गई हूँ। कभी सपनों का बोझ तो कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का शोर। कभी दिल भर भी आए तो चुप रहना, क्योंकि यहाँ कोई गले से लगा कर तसल्ली देने वाला नहीं। यहाँ तो लोग कहते हैं कमजोर। जो 2 पल फुर्सत मिले उन दिनों को याद करती हूँ जो कभी जिए ही नहीं। नई दुनिया में जैसे आ चुकी हूँ अब, बेरंग, जिसका पेंट ब्रश टूटने को बेचैन है। कैनवस जो कभी हर दिन की कहानियां सुनाता था, नाउ लाई साइलेंट, खामोशी की तस्वीर बना पड़ा हो जैसे। नई दुनिया का बस एक मोटो, अच्छी लाइफ के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। जैसे ख्वाब सिर्फ उन्हीं के होते हैं जो दिन रात खुद को भूल सके। एक और बात जो हर रात सुकून ले जाती है, टू हैव अ गुड फ्यूचर यू मस्ट सैक्रिफाइस द प्रेजेंट। जैसे कल की रोशनी सिर्फ तब मिलेगी जब अंधेरों में खुद को जला दिया जाए। और क्या फायदा, क्योंकि जो सबसे अच्छा था वो तो जी चुकी हूँ। अगर कहूँ कि उससे अच्छा कुछ हो सकता है तो खुद से झूठ बोलना पड़ेगा। 7वें आसमान पर होते थे, बावजूद बस्ता भारी। बस एक शाबाशी की देर रहती थी। आज भी शायद वही चाहिए, कि कोई प्यार से पीठ थपथपा दे, बता दे कि हर कदम एक जीत है, हर गिरना सिर्फ एक सीख ही तो है। मगर यहाँ तो जीत भी अधूरी लगती है। न तालियां बजती हैं, न मुस्कुराहट मिलती है। मिलता है तो बस एक नई मंजिल का बोझ। दुनिया सिमट गई हो जैसे कंपटीशन की लकीरों में, जिसमें रुकना गुनाह है और जीतना काफी नहीं। यहाँ आंसुओं का मोल नहीं, सिर्फ मजबूरी का तमाशा बनता है। क्यों देखते हो इतने बड़े सपने जब उन्हें हासिल करने की औकात नहीं? बस यही सुनने को मिलता है।
एक तरफ मेहनत का बोझ तो एक तरफ हर कदम पे एक इम्तिहान को दुनिया बना लेना। बेचैन रातों में सवाल सिर्फ एक, बस मेहनत काफी है या नसीब भी साथ चाहिए। और चलो, चलो समझ भी लिया हम 20 साल के बच्चों को। पर अगर जीना बस एक दौड़ बन चुका है तो क्या रखा है इस छोटी सी दुनिया में, जहाँ खुशियों का ठिकाना नहीं और जीत सिर्फ एक विंडो सीट जितनी लगती है। कोई फिर मुझसे पूछेगा आज कैसी हो, तो फिर मुस्कुरा दूंगी। पर मन तो करता है, मन तो करता है फिर से मूर्ख का विपरीत बुद्धू लिखने का, फिर से स्कूल से लौटकर अम्मी को हर हर छोटी बात बताने का, बेल बजते ही क्लास गेट पर टूट पड़ने का, और एक बार फिर अम्मी का हाथ थाम के घर लौटने का।